तो हेलो गाइस, तो हम निकल गए हैं मिलने को लेके स्पेशल जगह पे। यहाँ से मिलने का स्पेशल डे है इस साइड। बेबी तो साफ जो स्पेशली बनाया गया है, तू भी थोड़ा देखते रहना कोई और। क्योंकि ये ना थोड़ा इन सोसाइटीज के बीच में है और एक बाहर एक पार्क है, उसी में एक छोटा सा कॉर्नर दे दिया है। क्योंकि जैसे होता है ना नॉर्मल जो पब्लिक पार्क होते हैं, ये लो भाग के गया, जब उसके साथ कैसे खेलेगा। तो आगे तो मेरे ख्याल से ग्रीनरी प्लांटेशन ज्यादा कर रखी है। पेड़ में पानी देते हुए मिट्टी डालते हैं। तो बिल्ले बनेगा नहीं बात हो गया। काम करने के लिए लोग भी हैं यहाँ पे। हो गया पता नहीं क्या ही पकड़ा। अच्छा क्या खिला रही? अच्छा सही है। जा यार बदतमीजी कर रही है। डरा रहा है सबको पानी डाल। गाइस एक अच्छी चीज कर रखी है
यहाँ पे इन लोगों ने, ये एक हट बना रखा है, बट मुझे नहीं लगता है इतनी ऊंचाई पे